Hello and welcome to VLearn. This is Virtual Learning Network. This is session number 14, Defect Financing of Financial Administration. Topics to be covered are Introduction, Defect Financing Concept and Meaning, Role of Defect Financing as an Aid to Financing Economic Development, Defect Financing and Inflation, Defect Financing and Price Behavior in India, Advantage of Defect Financing, Limitation of Defect Financing, Major Alternatives of Control Defect Financing. So first of all, introduction. At the very beginning, the first question arises in our mind, what we mean by defect financing and what's the need of this particular session. At the very beginning, जो पहला question mind में arise होता है वो यही होता है कि इसकी requirement क्यों हुई और हम इसको क्यों पढ़ते हैं. So the government is committed to socio-economic responsibility for breaking the viscous circle of poverty and uplifting the economic condition of masses and developing the economy in a self-reliant one. In 1950s, it is thought that these objectives could be achieved through the process of planned economic development. Although throughout the period of planned economic development in the country, one basic problem has that the mobilization of resources. Sources of finance economic development are broadly divided domestic and foreign sources. Domestic sources of finance at the disposal of government consist of taxation, public borrowing, development saving, government saving, which includes surplus of public enterprises and defect financing. The foreign financing consists of loans, grades and private investment. Basically, government का सबसे बड़ा जो challenge है वो यही है कि जो poverty circle है उसको uplift करना है, एक economic के अंदर एक equilibrium लेके आना है. So basically जो हमारे पास जो finance इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है हमारे पास ब्रॉडली टू पार्ट्स में डिवाइड की गई. वन इज डोमेस्टिक एंड अनदर वन इज फॉरेन. डोमेस्टिक में वो सारे बेसिक कॉन्सेप्ट आए लाइक टैक्सेशन, पब्लिक बोरिंग एंड गवर्नमेंट सेविंग जो हमारे पास हमारे खुद की कंट्री से बेस्ड होते हैं. और जो फॉरेन फाइनेंस थे वो किस टाइप के थे, लाइक प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कैसी है, लोन्स कौन कौन से हैं, ग्रांट कौन कौन से हैं, वो सारे के सारे हमारे पास फॉरेन के अंदर आए. सिमिलर इज रिटन इन दिस पर्टिकुलर स्लाइड. नाउ मूव टू अवर नेक्स्ट स्लाइड, डिफिक्ट फाइनेंसिंग कॉन्सेप्ट एंड मीनिंग. सो बेसिकली डिफिक्ट फाइनेंसिंग होती क्या है. देखिए, डिफिक्ट फाइनेंसिंग भी एक टाइप की फाइनेंसिंग होती है जो डेलिबरेट एक्सेस ऑफ एक्सपेंडिचर ओवर इनकम थ्रू प्रिंटिंग ऑफ करेंसी नोट्स और दो बोरिंग. लाइक हम लोग अपने जो बेसिक इनकम है उससे ज़्यादा एक्सपेंड कर, उससे ज़्यादा एक्सपेंडिचर है हमारे पास, उससे ज़्यादा खर्च करना चाहते हैं, तो उसके लिए बेसिक हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ पैसे को बोरो करना पड़ेगा. डेट बोरिंग एंड प्रिंटिंग ऑफ करेंसी नोट इज नोन एज डिफिक्ट फाइनेंसिंग. सो नाउ मूव टू दिस पर्टिकुलर स्लाइड. So, defect financing refer to the mean of financing that deliberate excess of expenditure over income through printing of currency notes or through borrowing. The term is also generally used to refer to the financing of planned defect, whether operated by a government in its domestic affair or with the reference to balance of payment defect. In the West, the phrase defect financing has been used to describe the financing of deliberately created gap between the public revenue and expenditure or budgetary. देखिए, here's a good definition. देखिए, जो defect management, जो defect financing है, वो एक जो गैप है किसके बीच में, एक तो पब्लिक रिवेन्यू और एक्सपेंडिचर के बीच में, भैया कितना रिवेन्यू जनरेट हुआ और कितना एक्सपेंड होने वाला है, जो उनके बीच का गैप होता है, डेट इज नोन एज डिफिक्ट फाइनेंसिंग. सो बट
According to the Indian budgetary documents, government restoring to borrowing some from the public and commercial bank does not come under deficit financing. These are including under the head of market borrowing and government expenditure to the extent of its market borrowing does not result in or lead to deficit financing. In Indian context, public expenditure which is financed by borrowing from public commercial bank are excluded from deficit financing. Deficit financing in India context occur when there are budgetary deficit. Let us now discuss the meaning of budgetary deficit. Budgetary deficit refers to the excess of total expenditure over total receipt. As we have already discussed, जो हमारे पास deficit financing क्या था, basically excess, कितना हम लोगों ने excess में expenditure किया है हमारे revenue से. रिवेन्यू से हमने कितना ज्यादा खर्च कर दिया है, डेट इज अवर डिफिक्ट फाइनेंसिंग. नाउ मूव टू अवर नेक्स्ट स्लाइड. रोल ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग एज एन एड टू फाइनेंसिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट. बेसिकली इसका क्या रोल है, इज इट बेसिकली जब हमारे पास डिफिक्ट फाइनेंसिंग हो जाती है तो उससे बेसिकली क्या क्या रिक्वायरमेंट होंगी, उसकी क्या क्या लिमिटेशन होती है, डेट वी हैव कवर्ड इन दिस पर्टिकुलर स्लाइड. सो डिफिक्ट फाइनेंसिंग हैज बीन रिसोर्टेड टूअर्ड ड्यूरिंग थ्री डिफरेंट सिचुएशन इन विच ऑब्जेक्टिव एंड इम्पैक्ट ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग आर क्वाइट डिफरेंट. दीज थ्री सिचुएशन आर फॉर डिप्रेशन एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट. सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास डिफिक्ट फाइनेंसिंग ड्यूरिंग वार. सो डिफिक्ट फाइनेंसिंग हैज इट्स हिस्टोरिकल ओरिजन इन वार फाइनेंस. एट द टाइम ऑफ वार ऑलमोस्ट एवरी कंट्री हैज टू स्पेंड मोर देन इट्स रिवेन्यू रिसिप्ट फ्रॉम द टैक्सेस एंड बोरिंग. सेकेंड, डिफिक्ट मैनेजमेंट ड्यूरिंग डिप्रेशन. द यूज ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग ड्यूरिंग टाइम ऑफ डिप्रेशन टू बूस्ट द इकोनॉमिक ग्रोथ इम्पिट्स during the great depression of 30s. Deficit financing and economic development. Deficit financing of development like depression deficit financing provide statements of economic growth by financing investment, employment and output of economy. On the another hand, developed deficit financing resemble war deficit financing. देखिए अब हमारे पास किस किस फेस किसी कंडीशन में हमारे पास डिफिक्ट फाइनेंसिंग हो जाती है. या तो वार की कंडीशन में, कोई वॉर है तो कोई भी कंट्री के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो वॉर के टाइम उसको बेसिक मैनेज कर सके, तो उसको कुछ बाहर से बोरो करना पड़ जाता है. समटाइम कोई डिप्रेशन की कंडीशन है, हमारी इकनॉमी अच्छी नहीं चल रही है, तब भी हमें नेक्स्ट अपने नेबर कंट्री से, अपने फ्रेंड से कुछ बोरो करना पड़ जाता है. थर्ड कंडीशन है डिफिक्ट फाइनेंसिंग एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट. हम अपने इकोनॉमिक को डेवलप करना चाहते हैं, जिसके लिए हम कुछ मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं, कुछ एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना चाहते हैं, उस कंडीशन में भी हमें पैसा बोरो करना पड़ जाता है. नाउ मूव टू अवर नेक्स्ट स्लाइड. डिफिक्ट फाइनेंसिंग एंड इन्फ्लेक्शन. सो डिफिक्ट फाइनेंसिंग इज अ डेवलपिंग कंट्री इज इन्फ्लेक्शनरी व्हाइल इट इज नॉट सो इन एन एडवांस्ड कंट्री. इन एडवांस्ड कंट्री द गवर्नमेंट रिस्टोर्स to deficit financing for boosting up the economy. There is all around unemployment of resources which can be employed by rising government investment through deficit financing. The result will be increase in output, income and employment, and there is no damage or danger of inflation. The increase in money supply leading to demand being about a corresponding increase in supply of commodities and hence there is no increase in price level. Next, हमारे पास deficit financing and price behavior in India. Basically, India में deficit कब हुआ, उसका क्या क्या effect पड़ा. So price stability is an essential condition for stability in economic life as well as economic growth. On the contrary,
fluctuation in prices create an atmosphere of uncertainty, which is not deductive to develop activities. So, defect financing is a tool for covering a financial gap in India, was introduced at the time of formulation of first 5-year plan. देखिए सर, सबसे पहला हमारे पास आया जहाँ पे हमें डिफेक्ट मैनेजमेंट टूल की रिक्वायरमेंट थी, वो फर्स्ट 5-year प्लान में था. ड्यूरिंग द फर्स्ट प्लान डिफेक्ट फाइनेंसिंग वॉज अबाउट ऑफ ऑर्डर 3 crores एंड द मनी सप्लाई विद द पब्लिक इंक्रीज्ड बाय अबाउट 22%. सिंस दिस एक्सपेंशन इन सप्लाई ऑफ मनी वेल शॉर्ट ऑफ इंक्रीज द इन आउटपुट, द जनरल प्राइस लेवल कम डाउन अबाउट 18%. सो देखिए, इंडिया में भी जो सबसे पहले डिफिक्ट कॉन्फ्लिक्ट आया था, वो हमारा जब इंडिपेंडेंस के बाद हमारे फर्स्ट 5 years प्लान बना था, तब हमारे पास रिवेन्यू कम था और हम लोगों को बेसिकली जो एक्सपेंडिचर था हुआ वो ज़्यादा हुआ. डेट टाइम हमारे पास डिफिक्ट फाइनेंसिंग जनरेट हुआ था. एडवांटेज ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग. सो अप टिल नाउ वी हैव बेसिकली स्टडीड द डिफिक्ट फाइनेंसिंग इन इन्फ्लेक्शनरी एंड इट डिस्ट्रॉय इट्स ओन पर्पस ऑफ एडिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट, बट इट इज नॉट ऑलवेज सो. Secondary, inflation is not always harmful for economic development. On the contrary, a certain extent inflation is conducive to economic development. Hence, deflect financing is beneficial. देखिए, हर एक जो concept होता है उसका कुछ ना कुछ drawback और कुछ ना कुछ limitation दोनों होती हैं और कुछ benefit भी होते हैं. So, as अभी तक हम लोगों ने देखा कि deflect financing होता है वो हमारे लिए हार्मफुल है, गुड नहीं है. बट ऑन दी अनदर हैंड हम इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट भी पढ़ सकते हैं, पॉजिटिव एस्पेक्ट भी रहते हैं. सो ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट इंक्रीज इन नेशनल प्रोडक्शन इज बाउंड टू गिव राइज टू द डिमांड फॉर इंक्रीज मनी सप्लाई फॉर ट्रांजेक्शन. दिस कैन बी मीट बाय इंजेक्टिंग न्यू मनी इन द इकोनॉमी थ्रू डिफिक्ट फाइनेंसिंग. इट डिफिक्ट फाइनेंसिंग इज resorted to for productive purpose, especially for the production of consumer goods, and that too for quick result, then defect financing is not a inflationary. Similar is written in this particular slide. Now limitation की बात करते हैं. So limitation कि जब हम लोग बात करते हैं तो बेसिक लिमिटेशन आर द सेफ लिमिट ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग डिपेंड ऑन सप्लाई इलास्टिक. सेफ लिमिट ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन नेचर ऑफ गवर्नमेंट. गवर्नमेंट का नेचर कैसा है, किस टाइम पे कितना पैसा लगाना चाहते हैं, कितना मनी हमें बाहर से बोरो करना पड़ेगा, किस इंटरेस्ट में बोरो करना पड़ेगा. दीज आर द सम ऑफ द लिमिटेशन. नाउ मूव टू अवर नेक्स्ट स्लाइड, मेजर्स एंड अल्टरनेटिव टू कंट्रोल डिफिक्ट फाइनेंसिंग. बेसिकली हमें डिफिक्ट फाइनेंसिंग को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं. सो कंट्रोल करने का सबसे पहला तो ये होता है कि कैंपेनिंग करनी चाहिए कि लोगों को अपना टैक्स पे करना चाहिए, लोगों को टैक्स की इम्पोर्टेंस के बारे में बताना चाहिए, बेसिकली उन्हें पता, हमें पीपल को अंडरस्टैंड करवाना चाहिए कि दिस टैक्स इज ऑल ऑफ फॉर यू ओनली पीपल. लाइक हम लोग आपसे टैक्स लेते हैं तो आपको उसका रिवेन्यू जनरेट होगा, फ्यूचर में आपके यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, पर्टिकुलर जो टैक्स से मनी गैदर हुई है वो गवर्नमेंट आपके बेनिफिट के लिए ही लगाने वाली है. दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन के लिए हमें पर्सन को मोटिवेट करना पड़ेगा, कैंपेनिंग करनी पड़ेगी, प्लस हमें अपनी पॉलिसीज को भी अकॉर्डिंगली बनाना होगा सो डैट कि वो मैक्सिमम यूटिलाइज हो सके. नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू पीपल एट द वेरी बिगनिंग, माई फर्स्ट क्वेश्चन इज हाउ डज द कॉन्सेप्ट ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग एज एग्जिस्टिंग इन वेस्ट डिफर फ्रॉम डेट ऑफ इंडियन कॉन्टेक्स्ट. वट डू यू अंडरस्टैंड बाय सेफ लिमिट ऑफ डिफिक्ट फाइनेंसिंग. लिस्ट एट लीस्ट 3 फैक्टर अफेक्टिंग सेफ लिमिट. सो टूडे वी विल वाइंड अप अवर सेशन हेयर. नेक्स्ट वी विल डिस्कस इन अवर नेक्स्ट क्लास. टिल देन, हैप्पी लर्निंग, वी लर्निंग.